गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट, वेलकम बैक अगेन। कल हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कल हमने? साउंड ऑफ वॉल्स आई। ओके, इसके बारे में हमने पढ़ा था पार्ट 1। आज हम पढ़ेंगे पार्ट 2। ओके, कल आपने इसे अपनी कॉपी में रीड और राइट किया था, ठीक है। आज हम इसी को एक बार हम फिर से पढ़ेंगे ताकि साउंड ऑफ वॉल्स आई आपको अच्छे से समझ आ जाए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी पहचान कैसे की जाती है मैंने आपको कल बताया था, ठीक है। तो हम सीधे इसको क्या करेंगे, रीड करेंगे। चलिए देखिए, फर्स्ट वर्ड है हमारा BIG, बिग। BIG, बिग। यहाँ पर आई जो है वो क्या है? साउंड ऑफ वॉल्स आई। ओके, हियर आई इज ए साउंड ऑफ वॉल्स आई, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर क्या है? डीप, DIP, डीप। बिग मीन्स बड़ा, डीप मीन्स गहरा। ओके, HIT, हिट। HIT, हिट, ई साउंड है यहाँ पर, ठीक है। हियर आई इज ए साउंड ऑफ वॉल्स आई। ओके, हिट, हिट मीन्स मारना। SIT, सिट। SIT, सिट, सीट मीन्स बैठना। ओके, KID, किड। KID, किड, किड मीन्स बच्चा। तो ये सारे जो वर्ड्स हैं ये सभी क्या है? साउंड ऑफ वॉल्स आई के वर्ड्स हैं, ठीक है। हमने जब इसको प्रोनाउंस किया तो हमको आई साउंड सुनाई दिया, और यहाँ पर आई जो बीच का जो यहाँ पर लेटर है वो सभी क्या है? आई है। तो ये क्या है? साउंड ऑफ वॉल्स आई है, ठीक है। तो चलिए हम इसको लिखना स्टार्ट करेंगे। अपनी कॉपी में इस तरह से आप कॉलम बना करके इसको लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए लिखते हैं BIG, बिग, ठीक है। BIG, बिग, बिग मीन्स बड़ा। DIP, डिप। DIP, डिप, डिप मीन्स गहरा, ठीक है। HIT, हिट। HIT, हिट, हिट मीन्स मारना, ठीक है, मैंने बताया ना आपको। फिर देखिए SIT, सिट। SIT, सिट, सिट मीन्स बैठना। KID, किड। KID, किड, किड मीन्स बच्चा। तो इस तरह से आप इसको अपनी कॉपी में लास्ट पेज तक इसको आपको लिखना है। इसको आप लिखिए, ठीक है, पढ़िए और समझिए और इसको बोलने का अभ्यास करिए, ठीक है। बाय बाय बच्चों।